फ्रेंड्स, मैंने मंगवाया है फ्लिपकार्ट से रोज़ प्लांट। हाँ, प्लांट्स भी अब ऑनलाइन आने लग गए, तो चलिए करके दिखाती हूँ इसकी अनबॉक्सिंग। और यार प्लांट्स का पता नहीं यार बॉक्स में कैसा निकलेगा, कैसे ऑनलाइन आने लग गए हैं। मैंने भी पहली बार मंगवाया है, तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ कि देखते हैं ये कैसा निकलता है। और ये देखिए, मैंने इसको अनबॉक्स कर दिया है। और ये यहाँ प्लांट टूटा हुआ भी पड़ा है, और ये निकला है इसका, बस यही है जो भी है। तो इसका मतलब ये तो टूटा हुआ ही निकला है, तो ये तो बिल्कुल मेरी तरफ से थम्स डाउन है। आप इससे बेटर है कि मार्केट से ही ले लें।